अस्सलामुअलैकुम गाइस के सब सभी लोग गाइस आज हम जो है ना मशीन ठीक करेंगे जो वो ठीक करेंगे इंशाअल्लाह। गाइस मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। गाइस देखें ये माशाल्लाह से फ़ख्ता वगैरह हम घर में माशाल्लाह से हर दिन फ़ख्ता आती है। ये हम दाना डालते हैं हर दिन माशाल्लाह से, इनके आने से बरकतें और रहमतें आती हैं माशाल्लाह से। ये अभी मैं 12 साइड उड़ गई है, ये हर दिन बहुत ज़्यादा आती है माशाल्लाह से। ये इसको दाना डाला करें माशाल्लाह से, बहुत फ़ायदा होता है इसका। तो मैं अब यहाँ रखूँगा मोबाइल थोड़ी देर के लिए। तो वैसे भी अभी नमाज टाइम हो रहा है तो आपको इसका टाइम दिखा के बताऊँगा कि जो है कितनी फ़ख्ता वगैरह आती हैं। तो अभी अब मैं अभी आपको नमाज पढ़ने के बाद मिलूँगा। सही इसमें जो है ना टाइम से गया हुआ था तो अभी जो है ना बहुत ज़्यादा गर्मी है तो इससे जो है ना वो टाइम बस नहीं बन रहा तो मोबाइल बाबर बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है और जो है ना वो रिकॉर्डिंग बाबर बंद हो रही है। तो गाइस आज मंडे है क्योंकि मैं नहाने भी क्योंकि मैं नहाया नहीं तो अब मैं नहाता हूँ और नहा के मैं बताऊँ से। तो गाइस मैं फाइनली आ चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो गाइस मैं भी पढ़ने का हूँ तो मैं आपको पढ़ने के बाद मिलता हूँ। सही गाइस अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पढ़ लिया है अपना सारा। तो गाइस मैं भी टिकटॉक की वीडियो बना रहा था जो कि मैं बनाई टर्न पे जा रहा है जिसका नाम है मुजरिम आना बहुत बुरे लग रहे। तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। गाइस इस बकवास गाने में गाइस मैं वीडियो बनाई है क्योंकि गाइस ये गाना टर्न पे जा रहा था। तो गाइस मैं टर्न बनाया है तो आपको दिखाऊंगा वो कैसे बनी है। तो आप देखने वाली वीडियो बताएं मुझे किसको। मुजरिम अना मुजरिम अना मुजरिम अना मुजरिम अना मुजरिम मुजरिम ودماغي هربانة مني أنا خطر عليكم فابعدوا عني। उम्मीद है अपनी वीडियो देख के आपको मजा आएगा। तो गाइस यहाँ पर जो है ना मैं टमाटर का पौधा लगाया था तो माशाल्लाह से यहाँ पे टमाटर का पौधा हो गया है। ओ टमाटर हो गया है, एक है माशाल्लाह टमाटर। ये सारी बेल खराब हुई है, अभी बाहर का मौसम है तो मैं ठीक करूँगा। सारे हम लोग की बेल वगैरह सब खराब हुई हुई। तो पापा जान जो है ना मशीन को ठीक करेंगे, सब खाऊंगा कैसे ठीक करेंगे। गाइस ये रेहान ने गुड्डी पकड़ी थी जबरदस्त तरीके से जो कि दिखाया नहीं। अभी गुड्डी उड़ा रहा है जो कि गिर गई। गाइस ये गुड्डी पकड़ी है, इसे पकड़ी नहीं घर में आई थी जो कि गिर गई, अब वापस आ रही है। हवा तेज़ है और जो है ना एक गुड्डी उड़ाएगा, हवा सही से रहेगी अपना हाथ में कटवाएगा। गाइस ये कल खोला था माशाल्लाह से तो उसको साफ कर रहे हैं और डाल रहे इसके अंदर सुना करके। इसकी ऐसे कल निकाली थी बार जो क्या अब मैंने दिखाया था तो पानी इसकी आज भी डाल देने वाली ये ख़राब थी को फिट कर दिया है। गाइस इसे गुड्डी फाड़ दी अपनी सारी की सारी। पहले बोलता रहे मैं दिखाता तुझे गुड्डी की सारा वाली अच्छी वाली से गुड्डी पकड़ी सारी गुड्डी फाड़ दी कि भाई नहीं उड़ी थी। क्या नज़ारा है ये लगा फाइबर लगे तू पता मैं उड़ा दिया ये गई सी उस गुड्डी उड़िया तुड़ाने की मुझे। मुझे कमेटी से याद है मैंने आप कमेटी का बोला था तो गाइस कमेटी अभी तक नहीं निकली है, पता नहीं क्या हो गए अभी तक कमेटी नहीं निकली।
तो गाइस पापा वहाँ पे काम कर रहे थे तो मैं चीज़ ले आया। आज जो है ना मैं वापस वही पापा लाया हूँ। पापा योर नेम, आज इसमें अपना नाम निकाल छोड़ूंगा, देखना रुको आप उसका नाम लिखूंगा। आज मैं लाया हूँ टक बैट्स, ठीक है, टक बैट्स लाया हूँ और फिर से लाया हूँ मसी शॉर्ट्स। अब खाता हूँ ये टक बैट्स नए, टक बैट्स नए खाते हैं इसको शिकलिए। मैं खा लिए, मुझे मशला मुझे खाने का 20 के मिलते हैं और ये 5 के मिलते हैं, सही अभी खाते हैं। फाइनली इसकी बारी आ गई। ओके वाओ गाइस, ये देखें नाम निकल रहा है, जोया निकल, जोया गाइस लड़के का नाम है जोया। वाओ जोया, तो जोया खा लेते हैं। तो गाइस ये मैं बल जोया का नाम डिफर करते हैं। तो गाइस ये बात बहुत खड़ी होती है माशाल्लाह, ये बच्ची होती है। तो गाइस मैं आपको कहता हूँ कि जो मशीन काम है ना उनका पे चला गया है। ओके गाइस ग्रीस नहीं है, ग्रीस, तो ग्रीस आएगी तो फिर मिलेगा, सही है। तो गाइस मैं आपको कहता हूँ The next day. अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे लोग। तो गाइस मेरा भाई गया हुआ है बाज़ार, तो अभी मैं अब वो मशीन बना रहे थे तो अभी मैं उसके साथ काम करूँगा और ये मशीन तो फाइनली दोपहर हो चुकी है, सुबह बड़ा दोपहर होगी। तो गाइस मैं चला गया था माँ सबसे बाज़ार, तो बाज़ार देने लगी तो मैं अभी आया हूँ। राम बोलते हैं मैं थोड़ा सा क्या थोड़ा स्टार्ट, तो अभी मैं बकाया व्लॉग करता हूँ स्टार्ट। तो गाइस से पापा ने टाइमर लगा दिया है यहाँ पर, ये वाला टाइमर ख़राब था उसको उतार दिए और दूसरा टाइमर लगाने वाला। क्या ये किधर का दूसरा हिस्सा तुझे नजर नहीं आ रहा, ये क्या हुआ है? अल्लाह अकबर, वो देखो गाइस ये क्या हो गया, ये कैसे टूटा है उसके नीचे देख गाइस, ये इसका शिट नहीं, इसके नीचे वो पड़ा, हाँ ये पड़ा, निकाल दिए। ये कैसे टूटा है यार, ये काट रहा था, बस गलती मेरी थी, मैंने पेज से नहीं कटा जाता, तार काटे जाते, मैंने पेज काटा। ओह शिट गाइस, बेचूंगा मैं 50 पे का बिकेगा। जा मैं बेचूंगा इसको, ज्यादा कमाल, जा मैं बेचूंगा, दे दे मुझे, एक बड़ी ये वाले बारी थी तेरी एक बड़ी की। तो गाइस मैं नमाज़ नहीं पढ़ी, मैं नमाज़ पढ़ूंगा क्योंकि मैं चला गया था बाजार। तो अभी वो क्या कर रहा हूँ वो स्टार्ट पकड़ूँ मैं। सिलिकॉन ये निकालेंगे ताकि जो है ताकि इसमें बाबा नहीं जाए, अगर पानी में जाए तो शार्ट ना हो। तो वैसे अभी सारा काम हुआ ख़त्म हो गया, अभी यहाँ की बारी आ गई है। तो अभी चेक करेंगे कि सही चल रही नहीं चल रही, ऐसा करके।
वो इस मशीन से चल रही है, आवाज़ आ रही होगी आपको। तो बेल्ट लगाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अभी लड़ाई चल गई है माशाल्लाह से। तो गाइस इसमें एक मसला हो गया है, ये सिर्फ यहाँ पर घूम रही है, वो उस जगह पे नहीं घूम रही है, दो तरफ नहीं घूम रही भी। वो वाला मसला ठीक करेंगे इसका। अभी चेक करते हैं, सुनते बिस्मिल्लाह। वाइट देखिए मशीन फुल ठीक हो चुकी है। अब फिर से रुक जाएगी ये थोड़ी देर के लिए, क्योंकि इससे वहाँ घूमना है। रुक चुकी है, अब दूसरी तरफ घूमेगी। देखिए मशीन गाइस ये फुल ठीक हो चुकी है, तो इसकी फिटिंग वगैरह करनी है वो फिर कर लेंगे। गाइस मैं व्लॉग को यहीं पे करता हूँ। मेरे गाइस आपको ये वाला बहुत अच्छा लगा होगा। कमेंट एंड सब्सक्राइब माय चैनल। वाह।